गाइस, क्या आपको पता है जो गूगल मैप पे जो आवाज़ आती है, जैसे हम कुछ भी सर्च करते हैं तो उधर से एक लड़की की आवाज़ आती है, तो क्या आपको पता है कि यह लड़की कौन सी है? जी हाँ गाइस, आप अब सोच के बिल्कुल चौंक गए होंगे, लेकिन आज हम बताने वाले हैं कि यह जो लड़की बोलती है, इसकी वॉइस जो आती है, इसका नाम क्या है और ये कहाँ की रहने वाली है। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। जी हाँ गाइस, जो अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है ना, इसी लड़की की वॉइस आती है गूगल मैप पे। जी हाँ गाइस, इसका नाम है कैरेन जैकोबसन। जी हाँ गाइस, ये रहने वाली है ऑस्ट्रेलिया की। आपको यह फैक्ट नहीं पता होगा तो गाइस, है ना कितनी कमाल की फैक्ट। गाइस, हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी कमाल की फैक्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।